वेलकम एट गुड टाइम्स। आज मैं एक करी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इंग्रेडिएंट मैंने शेयर किया हुआ है स्क्रीन पे और मैं अब फटाफट आप लोगों को बता रही हूँ कैसे हमें बनाना है। पहले हमें एक को बॉईल करके और उसको मैंने स्लाइस किया हुआ है, हाफ स्लाइस करके मैंने इसको अच्छी तरह से इसे फ्राई कर रही हूँ। अब फिर इसमें उसी तेल में मैंने अनियन, चॉप्ड अनियन, 2 चॉप्ड अनियन मैंने डाला है। इसे कुछ देर के लिए सौते करूँगी, हल्का ब्राउन होगा। फिर हम इसमें आगे के स्पाइसेस डालेंगे, मसाले को डालेंगे। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक और क्यूमिन सीड्स के पेस्ट मैंने डाल दिए हैं। थोड़ी देर इसे 2 मिनट चलाने के बाद और इसमें सारे मसाले को मैं धीरे धीरे डालूंगी। हल्दी पाउडर मैंने डाला है, कश्मीरी लाल मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर और गोल मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और सॉल्ट। इसे अच्छे से भूनेंगे। अब इसमें मैंने थोड़े से गरम मसाले को डाला है, पाउडर को। इसमें मैं टमाटो भी डालने वाली हूँ। एक पंजाबी ब्लेंड हो जाए। टमाटो मैंने डाल दिए, कटे हुए टमाटो। पंजाबी डिशेस में ज़्यादातर टमाटो यूज़ होता है। इसमें मैंने डाला है एक करी में। इससे अच्छा स्मूथ टेक्सचर आता है ग्रेवी का, बहुत टेस्टी लगता है। अब इसमें थोड़ा सा पानी मैं डाल रही हूँ। लगभग मसाला पक चुका है। अब ग्रेवी के लिए इसमें मैंने पानी डाला है। अब इसमें मैं ग्रेवी लगभग तैयार हो चुका है। अब इसमें मैंने सारे एग्स को डाल दिए हैं, अंडे को डाल दी हूँ। अब ये बिल्कुल तैयार है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आया तो डू लाइक, सब्सक्राइब मी और कमेंट मी। थैंक यू।